हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करता हूँ आप लोग ठीक ही होंगे। तो दोस्तों, आपने देख ही लिया होगा कि मैंने कैसे कुछ साउंड को आपको प्ले करके दिखाएं। तो दोस्तों, अगर आपको भी अपनी वीडियो में ऐसे ही बैकग्राउंड साउंड्स को डाउनलोड करना है तो उसके लिए वीडियो को लास्ट तक देखें। और दोस्तों, बता दूं दोस्तों, ये लोग जो एनिमेटेड वीडियो जो होते हैं उनके बैकग्राउंड में साउंड को यूज़ करते हैं, जैसे भी वगैरह अलग अलग, वो तो आपने सुना। उन साउंड को आपको डाउनलोड करना है तो आप बिल्कुल सही जगह आए हैं दोस्तों। इस ऐप में आपको वो सारे साउंड्स मिलेंगे जो आपको अपनी वीडियो के बैकग्राउंड में यूज़ करते, जैसे एनिमेटेड फनी वीडियो, इन सब में आपको ये साउंड इफेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे दोस्तों, जिस भी साउंड पे आप क्लिक करेंगे यहाँ पे दोस्तों आपको दिखेगा डाउनलोड का ऑप्शन। डाउनलोड ऑप्शन के बाद इस पर क्लिक करना होगा दोस्तों आपको। बाद आप उस साउंड को डाउनलोड कर पाओगे और अपने वीडियो के बैकग्राउंड में यूज़ कर पाओगे। दोस्तों, इस ऐप का नाम है साउंड बटम। तो साउंड प्ले स्टोर पे जाना, आपको लिखना साउंड बटम के नाम से ये ऐप अवेलेबल है प्ले स्टोर पे। इसके बाद आपको इसको डाउनलोड करना है दोस्तों। प्ले स्टोर वाले पे मिलेगी ऐड, और ये है मेरा बिना ऐड वाला ऐप। दोस्तों, आपको बिना ऐड वाला चाहिए तो कमेंट करें, और दोस्तों और दवा की इस वीडियो को शेयर करें, लाइक करें, और नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब, क्योंकि तुम्हारा भाई आपकी हर प्रॉब्लम का सलूशन इस चैनल पे लेके आएगा। आपके जो भी कमेंट हो या आपको किस तरह की वीडियो चाहिए कमेंट कर दो, बस उसी को तुम्हारा भाई वीडियो बना देगा। तो दोस्तों, ये है वो ऐप दोस्तों, ये वाली साउंड बटन के नाम से। इसी को डाउनलोड करना है आपको।